दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। अगर आपके स्मार्टफोन में साउंड से रिलेटेड इश्यूज़ है, साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है कि आपका स्मार्टफोन की साउंड अच्छा नहीं आ पा रहा है, प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रहा है, तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करते हैं, कैसे सही करते हैं, वो आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं। इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन के सेटिंग में जाना है। अगर आपके फ़ोन में साउंड नहीं, आवाज़ नहीं आ रही है, उसके बाद दोस्तों साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग में जाना है। यहाँ अगर आपने रिंगटोन बंद कर रखी है तो रिंगटोन ऑन कर लीजिए आप, और रिंगटोन बंद कर रखी है तो रिंगटोन ऑन कर लीजिए। आपका अलार्म की रिंगटोन बंद कर रखी है तो उसको ऑन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ आपके सामने जो इस टाइप के ऑप्शन आ रहे हैं, इसमें एक ऑप्शन आपको यहाँ और देखने को मिलता है वॉल्यूम का। इस वॉल्यूम में मीडिया रिंगटोन को आपको अनेबल कर लीजिए, और दोस्तों साइलेंट मोड है तो उसको ऑफ कर लीजिए। फिर आपके फ़ोन में जो साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स थी है वो फिक्स हो जाएगी। यहाँ आपको रियलमी साउंड टेक्नोलॉजी को आप यूज़ में लेकर इस चीज़ को ऑन करके आप यहाँ इस चीज़ को भी एडजस्ट कर सकते हैं अगर आपको यूज़ में लेना है तो। और साथ ही दोस्तों एक काम और कर लीजिए, आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को रीसेट कर लीजिए ताकि साउंड से रिलेटेड जो भी इश्यूज़ है वो आपके फिक्स हो जाए। फिर आपके फ़ोन में इस टाइप के आने वाली प्रॉब्लम का आप सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। सो आई होप दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो एंड पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।